जी अस्सलाम वालेकुम माय ऑल फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि सारे खैरियत से होंगे। मैंने रात को एक वीडियो दी थी कि जो बंदा बेरोज़गार है, नौकरी की तलाश में है, वो मेरे साथ कांटेक्ट करे। मेरा नंबर है 034087877783। इस पे व्हाट्सअप बनी हुई, रब्ता करें। आए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किस जगह पे जॉब कर रहा हूँ। हर बंदा, कोई बिजली वाला, कोई कारपेंटर, कोई टाइल पत्थर वाला, कोई पॉलिश वाला, कोई पेंट वाला, मेरे दिए हुए नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह ज़रूर उसको जाना काम पे लगा लें। ये हमारा काम चल रहा है, ठीक है। कारपेंटर हो, बिजली वाला कोई हो, तो मेरे साथ ज़रूर रब्ता करे। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि दूसरी हर नई वीडियो आप तक आ सके।